बाइक से। वैसे तो इस लिस्ट में सारी बाइसिकल ही गुड लुकिंग और यूनिक, बट इस बाइक को जो सबसे अलग बनाता है वो है इसका यूनिक बॉडी डिजाइन। इट मींस इस बाइक में आपको किसी भी तरह के जॉइंट्स, बोर्ड और ग्लू देखने को नहीं मिलेगा। ये स्टार्ट से एंड तक एक ही सब्सटेंस से मिलकर बनी है। वो सब्सटेंस है थर्मोप्लास्टिक कार्बन फाइबर, और ये सिंगल बॉडी भी है इसलिए क्योंकि इसकी मैन्युफैक्चरिंग 3D प्रिंटर से ही की गई है। और जैसा कि ये कार्बन फाइबर से बनी हुई, इट मींस ये स्टेनलेस स्टील से 61 टाइम्स और 15 टाइम टाइटेनियम से स्ट्रॉन्ग है। साथ ही साथ ये पूरी तरह से रस्ट फ्री है। और जहां नॉर्मल बाइक्स का एवरेज वेट अराउंड 7 to 9 kg होता है, वहीं इस इलेक्ट्रिकल बाइक की फ्रेम का वेट सिर्फ और सिर्फ 1.3 kg है। इससे ज्यादा भारी तो आपकी 2 वाटर बॉटल्स होती है यार। ओवरऑल वेट देखें तो अराउंड जिम में उठाए जाने वाले 15 kg के डंबल से भी ये कम है। और इतना ही नहीं, इसमें आपको जीपीएस मोबाइल चार्जिंग पोर्ट, पावर सेंसर जैसे कई सारे ऑप्शंस भी अलग से मिल जाते हैं। सो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो इसका प्राइस अराउंड $1499 है। इसकी परचेज लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी। नंबर 4, X1 ई बाइक। दोस्तों ये बाइक दिखने में जितनी ज्यादा प्रीमियम है उतनी ही ज्यादा ट्रस्टेड है, क्योंकि एलन मस्क की टेस्ला जैसी कंपनीज भी इस पर ट्रस्ट करती है। और जैसा कि टेस्ला अपने सारे व्हीकल बनाती है, वैसे ये भी एक इलेक्ट्रॉनिक बाइक है जो कि 45 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल भी सकती है। सो इसे लेकर आप किसी भी तरह के ब्रिज या फिर किसी भी स्लोप वाली जगह को इजीली पार कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, इसके फ्रंट में आप अपने स्मार्टफोन को भी प्लेस कर सकते हैं और उसे नेविगेशन के साथ यूज कर सकते हैं। इसके साथ इसमें लगे हुए फोटो सेंसर ऑटोमेटिकली अपने सराउंडिंग की लाइट को सेंस करके लाइट्स को ऑन कर देते हैं, जिससे कि अंधेरे की वजह से होने वाले एक्सीडेंट से आपको बचाया जा सकता है। और तो और इसमें फेशियल रिकॉग्नाइजेशन और आइरिस स्कैनर जैसी फैसिलिटीज भी इंक्लूड की गई है। आप जैसे इस बाइक को सिर्फ किसी भी डायरेक्शन में टर्न होने का इशारा करते हैं, यह उसकी डायरेक्शन में ऑटोमेटिकली लाइट्स को ऑन कर देती है। वहीं बात करें इसकी प्राइस की, तो यह आपको अप्रॉक्स 1,76,566 रुपए में परचेज करने को मिल जाएगी। दोस्तों ये रिवोल्यूशनरी और फोल्डेबल ई बाइक है जो कि आपकी कंफर्ट और मोबिलिटी दोनों का ध्यान रखकर बनाई गई है। और तो और आप इसे अपने यूजेस के अकॉर्डिंग इसे और भी ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आप अपने बैग्स आगे की साइड रख सकते हैं, अपने एडवेंचर के लिए अपनी वाटर बॉटल जैसी बल्कि चीज रख सकते हैं, अपने सेलफोन को इस पर माउंट कर सकते हैं एज अ नेविगेशन यूज करने के लिए। बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो ये लाइट अलॉय मेटल से बनाई गई है और अलॉय तो होते ही स्ट्रॉन्ग है, बट इसके बाद इसका जो वेट है वो 19 kg यानी कि आपकी 2 बाइसिकल के बराबर है। इट मींस ये कोई लाइट वेट नहीं है, बट कॉम्पैक्ट जरूर है। सो इसे इजीली फोल्ड कर अपनी कार में इजीली रखकर आप कहीं पर भी लेकर जा सकते हैं। साथ ही इसमें लगे सस्पेंशन की वजह से आप एक बम्प फ्री राइड का मजा ले पाएंगे। ये इलेक्ट्रिकल बाइक 2 वर्जन में अवेलेबल और दोनों ही वर्जन में सिर्फ स्पीड और मोटर का ही डिफरेंस है, जिसमें पहले वर्जन की स्पीड जो है वो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है और इसकी मोटर 250 वाट की, जबकि दूसरे वर्जन में आपको स्पीड ज्यादा मिलती है 32 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, और मोटर बढ़कर हो जाती है 500 वाट की। बाकी सब तो ठीक है, इसका तो टी भी टेस्ला जैसा ही लग रहा है। फिर बात करें इसकी प्राइस की, तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस अराउंड 1,28,505 रुपए है। गाइस ये जो स्क्रीन पर आप बाइसिकल देख रहे हैं, इसे देखकर कोई भी नॉर्मल बाइसिकल समझने की भूल कर सकता है, क्योंकि इस तरह की बाइसिकल आपने अपने आसपास या फिर अपने घरों में डेफिनेटली जरूर देखी होगी। बट ये तो एक इलेक्ट्रिकल बाइक है, साथ ही इसमें किसी भी तरह का जीपीएस कीज, ब्लूटूथ जैसा कुछ भी नहीं है। और तो और ये हल्की इतनी कि आप इसे कहीं भी उठाकर इधर उधर लेकर जा सकते हैं। बट इसे मैं पोर्टेबल तो बिल्कुल नहीं कहूंगा, क्योंकि ये पिछली बाइसिकल की तरह फोल्ड होकर कार में नहीं आ सकती। खैर इलेक्ट्रिक बाइक है, इसलिए इसके बैक व्हील में लगी पावरफुल मोटर इसे और भी ज्यादा यूनिक बनाती है। जब भी आप कहीं जल्दी में हो या फिर किसी भी तरह के ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं, तो इसे लेवल 5 पर डालकर स्पीड में आगे बढ़ा सकते हैं। जब बंद करें एक्सरसाइज का, तो इसे लेवल 0 पर डालकर पैडल का यूज कर सकते हैं। साथ ही इसमें हाई लिथियम आयन बैटरी यूज की गई है, जो कि चार्ज करने में अराउंड 2 घंटे लेती है। एक बार चार्ज करने के बाद इसमें 50 माइल्स यानी कि अप टू 80 किलोमीटर तक आप जा सकते हैं। साथ ही किसी भी इमरजेंसी के टाइम पर इसमें लगे डिस्क ब्रेक आपकी हेल्प कर सकते हैं आपको रोकने के लिए। खैर अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं, तो इसका प्राइस अराउंड 1,0736 रुपए है। और हाँ, इस इलेक्ट्रिकल बाइक के 2 वर्जन है, आप चाहें तो इसका दूसरा वर्जन भी परचेज कर सकते हैं। सो आज की हमारी फाइनल बाइसिकल है ड्यू बाइक। दोस्तों ये बाइक पिछली बाइक की तरह ना तो सिंपल है और ना ही बड़ी, बट स्टाइलिश और हैवी जरूर है। खैर ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें लगने वाली बैटरी 4 किलोग्राम तक की है। खैर ये इलेक्ट्रिकल बाइक जितनी ज्यादा अल्ट्रा मॉडर्न और कंटेम्पररी है, यह चलाने में उतनी ही ज्यादा कंफर्टेबल है। इसके साथ ही इसके फ्रंट और रियर साइड में लगे हैं सुपर सस्पेंशन, जो आपकी राइडिंग को और भी ज्यादा स्मूथ बना देते हैं। खैर बात करें इसके फ्रंट की, तो इसके फ्रंट में लगी LCD डिस्प्ले से आप अपनी बाइक की बैटरी स्पीड, किलोमीटर जैसी सारी चीजें आसानी से जान सकते हैं। साथ
साथ ही इसमें आपको राइडिंग के 2 मोड्स अवेलेबल हैं। पहला पावर असिस्टेंट, जिसमें आप अपनी पावर का यूज करके इसे चला सकते हैं, जिसमें आप अपनी कई सारी कैलोरीज बर्न कर सकते हैं। दूसरा है फुल इलेक्ट्रिक मोड, जिसमें आप अपनी पावर का यूज किए बिना इसे ड्राइव कर सकते हैं। इसके साथ ही फ्रंट और बैक में दोनों जगह सेफ्टी के लिए एलईडी लाइट्स दी गई हैं, जिससे कि रात में होने वाले एक्सीडेंट्स बचाया जा सकता है। बट दोस्तों, इसका चार्जिंग टाइम 7 घंटे का है, जो कि मुझे बहुत ज्यादा लगा। ये आपको 50 किलोमीटर से ज्यादा की राइडिंग भी नहीं करवाई। खैर जो भी हो, अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो इसका प्राइस लगभग 63,999 रुपए है। Thank you for watching this video. Hope you enjoy the video. If you knew my videos, so please subscribe my YouTube channel and support me. Don't forget press the bell icon. Meet you next video.